तो दोस्तों आप लोग मेरे सामने देख सकते हो ऑल न्यू हीरो की HF डीलक्स OBD2 अपडेट के साथ में अब आपको इस बाइक के अंदर 100 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन देखने को मिलता है, जिसकी 7 हॉर्स पावर है और 8 न्यूटन मीटर टॉर्क आपको देखने को मिल जाता है। जब से यह बाइक OBD2 अपडेट हुई है तो यहाँ पे आपको जो है डबल सेंसर देखने को मिल जाएंगे। एक आपको ऑटो सेंसर यहाँ दिया गया है, दूसरा आपको ऑटो सेंसर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। इस बाइक के अंदर दोस्तों कंपनी ने न्यू इंस्ट्रूमेंट कंसोल को यहाँ पे अपडेट कर दिया है। इसके अंदर ग्राफिक्स चेंज हो चुके हैं, तो कुछ इस टाइप से जो ये बाइक रहेगी। लगे हाथ में आपको बाइक की इंजन साउंड भी चेक करा देता हूँ। आप यहाँ से जो इसकी इंजन साउंड चेक कर सकते हो भाई। तो कुछ इस टाइप से जो इसकी साउंड यहाँ पे रहने वाली है।